फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल रजनी की रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो गाइस, आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए। बरसात का मौसम चल रहा है और बहुत जल्दी जल्दी हम बीमार पड़ते हैं, तो हमने सोचा क्यों ना आज हम आपके साथ एक ऐसी ड्रिंक शेयर करें जो हम पीकर हेल्पफुल रह सकते हैं। और हम अगर इस ड्रिंक को एक बार पिएंगे दिन में, तो हम बहुत सी बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। तो इसके लिए हमें जो सामग्री चाहिए वो इस प्रकार से है। तो जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि ग्लोई, ये जो इस तरीके का पेड़ होता है, तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगर आपके यहाँ लगा है और उपलब्ध है, तो आप इसका सेवन करके बहुत ही अच्छा काढ़ा व ड्रिंक बना सकते हैं और हेल्दी रह सकते हैं। तो ये हमने 2 ग्लोई के पत्ते लिए हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो कोई बात नहीं, इसको आप स्किप कर सकते हैं। और ये हमने लिया है जो हम अपराजिता में इस तरीके का फूल निकलता है। आप जैसे कि जानते ही होंगे, ये फूल भी बहुत ही फ़ायदेमंद है, जैसे जितनी कि हम इनकी पत्तियाँ। तो ये पत्ती भी हम इस तरीके से तोड़ लेंगे, फूल को भी और पत्तियों को भी। दोनों, इसकी पत्ती और फूल बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। और ये हमने जो हर घर में पाई जाती है तुलसा जी, तो उनकी हमने 4-5 पत्तियां ली हैं। और ये हर रसोई में पाया जाता है तेज़ पत्ता, तो ये 2 हमने तेज़ पत्ते लिए हैं। थोड़ी कुटी हुई अदरक, जो हर घर में पाया जाता है, दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा, और 2 लौंग और 4 काली मिर्च। तो अगर इनमें से आपके पास कोई भी चीज़ ना हो तो कोई बात नहीं, उसको आप स्किप कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं ड्रिंक। तो अब हमें चाहिए 2 कप साफ़ पानी। इस तरीके से हम किसी फ्राई पैन में रख सकते हैं, जिसमें चाहें आप उसमें इस तरीके से 1.5 गिलास पानी, यानी कि आप चाहें तो 2 कप या 1 कप बना सकते हैं। तो उसी हिसाब से हमें कितना तैयार करना है, हमने ये 1.5 कप पानी लिया है। तो गैस को हमने ऑन कर लिया है और हमने 1.5 कप पानी इसमें चढ़ा दिया है गैस पे, ये देखिए टिफ़िन में रख के। और ये जब हमारा पानी अच्छे से खौल जाएगा, तब हम ये जो हमने सामग्री ली है जो सारी, सबसे पहले हम गैस को ऑन करेंगे और 1.5 कप पानी, हम जैसे चाय बनाते हैं उसी हिसाब से हम 1.5 कप पानी रखेंगे और उसमें डालेंगे ग्लोई। तो ग्लोई के बाद हम ऐड करेंगे तेज़ पत्ते और अपराजिता का फूल। अगर इनमें से कोई भी चीज़ ना आपके पास हो तो आप स्किप कर सकते हैं। और तेज़ पत्ते की, अपराजिता की हम ये पत्तियां भी ऐड कर देंगे। अदरक, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी, और हम इसमें ऐड करेंगे 1 चुटकी सेंधा नमक। और बस हम इसको कम से कम 20 मिनट के लिए अच्छे से खौलाएंगे, जब तक हमारा 1.5 कप पानी 1 कप पानी नहीं रहता है, तब तक हमको इसको खौलाना है। फ्रेंड्स, ये ड्रिंक बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है, पीने में कोई भी कड़वा टेस्ट नहीं आता है। आप आराम से इसको पी सकते हैं और बच्चों को भी दे सकते हैं। तो बदलते मौसम में ये ड्रिंक आप चाहें तो बना के रख सकते हैं और 2-3 दिन आप इसको ये यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो बच्चों को अगर देना हो तो आप 2 चम्मच में शहद मिला के आप दे सकते हैं। और अगर आप बड़े हैं और ये ड्रिंक पीना चाहते हैं तो आप 4 चम्मच एक
दिन में ले सकते हैं। तो इससे बहुत ही फ़ायदे हैं। अगर आपको फ़ीवर आता हो तो फ़ीवर, जुखाम, खांसी सबसे आपको फ़ायदा दिलाएगी। ये ड्रिंक आपको स्वस्थ रखेगी और बहुत सी बीमारियों से छुटकारा दिलाएगी, जैसे कि मुंह में सूजन है, मसूड़ों में दर्द है, और अगर आपके गले में खराश है या कफ जम गया है उसको भी ये बहुत ही उसमें फ़ायदेमंद होती है, तो उससे भी छुटकारा आपको दिलाएगी ये ड्रिंक। तो इतनी हेल्पफुल ड्रिंक आप बना के स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, पानी का कलर बदलने लगा है। तो फ्रेंड्स, ग्लोई बहुत ही हेल्पफुल होती है। अगर आपके यहाँ नहीं है तो आप इसको गमले में लगा सकते हैं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद पौधा होता है। तो ये लीजिए, 10 मिनट अच्छे से हमने इस सारी सामग्री को खौला लिया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। और हम इसको ग्लास में छान लेंगे। तो अब हम लेंगे एक छन्नी। आप चाय वाली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम छान लेंगे। तो ये लीजिए, ड्रिंक हमारी एकदम रेडी है पीने के लिए। तो अगर आपको बुखार है, जुखाम है, गले में खराश है और गले में सूजन है, बदन आपका दर्द कर रहा हो और फीवर आ रहा हो, तो आप ये ड्रिंक का सेवन कर सकते हैं। तो सेवन करने के लिए हमें इस तरीके से लेना है। एक आप कटोरी या आप एक कप में, अगर बच्चों को देना है तो हमें 2 चम्मच इस तरीके से हम डालेंगे। और अगर बच्चों को टेस्ट ना अच्छा लगे तो आप इसमें 2 बूंद शहद भी मिला सकते हैं और दे सकते हैं। और अगर बड़ों को पीना है तो आप 4 चम्मच इस तरीके से लेंगे। और टेस्ट के लिए आप 2 बूंद लेमन का इस तरीके से ऐड कर सकते हैं। बिल्कुल भी टेस्ट ख़राब नहीं लगता है पीने में। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये ड्रिंक पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल रजनी की रसोई को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।